क्या आप जानते हैं आपके घर का फ्रिज रात में कट कट की आवाज़ क्यों करता है? क्या उसमें कोई भूत है या कोई सीक्रेट मशीन? असल में ये आवाज़ डरावनी नहीं बल्कि साइंटिफिक है। जब फ्रिज ठंडा होता है उसके अंदर के पाइप और प्लास्टिक पार्ट्स सिकुड़ते हैं और ठंडक कम होती है, वही पार्ट्स वापस फैल जाते हैं। इसी सिकुड़ने फैलने से आती है कट कट की आवाज़। दूसरा कारण, फ्रिज का कंप्रेसर। जब मोटर चालू होता है तो कट और बंद होता है तो कट की आवाज़ आती है। मतलब आपका फ्रिज खुद को कंट्रोल कर रहा होता है। तीसरा कारण, अंदर घूमती कूलिंग गैस। जब गैस पाइपों में प्रेशर बदलती है तो हल्की टिक टिक जैसी आवाज़ आती है। तो अगली बार ये आवाज़ आए तो डरना मत, ये भूत नहीं, आपका फ्रिज काम कर रहा है। ऐसे वीडियो के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।